ये है ओप्पो का नया F25 Pro। ये इंडिया में ओप्पो का सबसे ज्यादा बिकने वाला स्मार्टफोन। बॉक्स काफी सिंपल सा है। ओप्पो F25 का पूरा ग्रे ब्लैक पूरी थीम है। इसको अगर मैं खोलूं तो भाई ऊपर ओप्पो लिख रखा है। एक लचीला सा केस मिल जाता है, एक सेफ्टी गाइड है और एक स्माइली वाला सिम इजेक्टर। कुछ पुस्तकें उनको हम साइड में रखते हैं। ये हमारा फोन हाथ में पकड़ने में थोड़ा स्क्वायर सा लग रहा है। एक टाइप A टू टाइप C केबल है भाई, अच्छी खासी मोटी केबल है। 67 वॉट की सुपर वूक फास्ट चार्जिंग आपको देखने मिलती है। फाइनल टाइम आ गया थोड़ा सा। बहुत ही मतलब खतरनाक सा लाल रंग लग रहा है यार। किसी एंगल से ना, जैसे अगर मैं ऐसे दिखा रहा हूँ आपको तो हो सकता है ब्लैक ही लगे, और जैसे ऐसे मैं दिखाऊं ना